आपको थोड़ा लेफ्ट में जाना है, लेफ्ट में जाना है और पीछे की तरफ वॉक करना है। तो जब आप रन करें तो टुवर्ड्स द कैमरा जंप करें, इस साइड ना करें, राइट, दैट्स इट। ठीक है ठीक है, एक सेकंड ये ही विल होल्ड, यही सही। सिर्फ होल्ड रखेंगे, जब आप रन करेंगे तो छोड़ देंगे। वहाँ से ऑफ करना भी, यस। कैमरा में देख के ऐसा हट जाओ, छोड़ दो छोड़ दो सर। नहीं, वो थोड़ा होल्ड रखेंगे। ठीक है, रेडी? रेडी? Well done. Nice.